Hello everyone, good evening. My name is Dr. Ragini. I am an occupational therapist working in Neurogen Brain and Spine Institute, and I'm also the member of ASHAIC HOPE Foundation. And today I'll be discussing on the assistive device and adaptive devices uses in the motor neuron disease. So what is motor neuron disease? So motor neuron disease is a disease, it's a degenerative disease in which there is the signals and the nerve current is not given to the brain properly, and because of that voluntary control, that is the muscle movement, is not happening properly. So there is a muscle weakness. It's like a current signals which connect your brain cell to the muscles and which give signals to the brain to work. So when this is not there, when the neurons are not working properly, when they are dead gradually, so the muscles get completely weak and gradually increases in the symptoms, and it affect your ideal activities and daily living because of the muscle weakness. And it has different types. Motor neuron disease has different types of amyolateral tropic lateral sclerosis, progressive bulbar sclerosis, and pseudobulbar sclerosis. So there are very different types of motor neuron disease, and the main symptoms majorly which is affected is the muscle weakness. And in different types, and they have all the other weakness like speech difficulty in speech, swallowing, weakness in the hand, gripping and holding object. So these are the major symptoms which affect your daily routine. So we have to do the therapies and the exercises because the condition is degenerate. The muscles are getting affected more and more, and the muscles getting weakness. So jaise weakness badhte jata hai, kamzori badhte jati hai, din ke kaam karne mein dikkat badhte jati hai. तो उस चीज़ों के लिए हमें एक्सरसाइज करनी होती है. ऑक्यूपेशन थेरेपी का रोल होता है कि इसमें कैसे आप दिन के काम ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकते हैं. तो एक्सरसाइज के साथ, अलॉन्ग विद एक्सरसाइज, यू हैव टू डू विद द मॉडिफिकेशन इन द डेली लिविंग. सो मॉडिफिकेशन इन डेली लिविंग इज ऑल्सो कॉल्ड एज अडेप्टेशन. सो असिस्टिव डिवाइस और अडेप्टिव डिवाइस जो होते हैं विच हेल्प यू टू सेव योर एनर्जी, डू द वर्क ईजीली, जैसे आप आराम से काम कर सकते हैं और आपके मसल्स को रिलैक्स भी होता है, एंड देन यू कैन डू द एक्टिविटी वेरी इजीली. एंड जो डेली लाइफ के काम होते हैं, सेल्फ स्किल्स के काम होते हैं, जैसे खुद से नहा लेना होना, ब्रश करना, ईटिंग, ब्रीदिंग, ड्रेसिंग, सो दिस ऑल सेव योर एनर्जी एंड यू कैन डू द एक्टिविटी इजीली विद दोज डिवाइस. सो वॉट इज अडेप्टिव डिवाइस? अडेप्टिव डिवाइस इज अ डिजाइन स्ट्रक्चर और द सपोर्ट सिस्टम और ऑल्सो कॉल्ड एज अ सेल्फ हेल्प डिवाइस विच हेल्प यू टू डू द एक्टिविटी with the very easily and also with lots of modification. So this is another way of treatment which comes under the treatment part of occupational therapy. So devices like devices like eating device, devices like writing device, dressing device. So ऐसे अलग अलग तरह के devices होते हैं जो modification करके हम आपको दे सकते हैं और इन patients में useful होते हैं. So हम एक एक करके discuss करेंगे एक एक devices के बारे में. So adaptive device like eating device जो होता है, which can be which if the patient is having the muscle weakness, हाथों में कमजोरी हो जाती है, या फिर proximal muscles जो motor neuron disease में ज़्यादा होता है, तो हाथों में कमजोरी होने की वजह से हाथ मुंह तक नहीं ले पा रहे हैं, या फिर कमजोरी की वजह से हाथ की पकड़ इतनी अच्छी नहीं होती है, और उसके साथ साथ contracture डेवलप होने लगता है, हाथ पूरी तरह से खुलते नहीं हैं. तो कम रेंज की वजह से जो ईटिंग डिवाइस है वो बिल्टेड रहता है, थोड़ा इनलार्ज रहता है, मोटा रहता है, तो वो पकड़ने में आपको इजी हो जाता है. जैसे कि एक हमारे पास है, ये लंबा है, तो आपको ज़्यादा मसल्स को ऊपर तक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा ताकत नहीं लगेगी. इस तरह से आप बैठकर भी मुंह तक लेकर जा सकते हैं खाने खाने के लिए. तो दैट विल बी हेल्पिंग यू इन द मेकिंग द वेरी बेसिक स्किल्स इन द ईटिंग. सो इस तरह से आपको मदद हो सकती है. और ये आप घर पे भी ईटिंग डिवाइस जो है स्पून में इनलार्ज करके बना सकते हैं, जैसे कि कपड़ा मोल फोल्ड कर सकते हैं, जितना आपका हाथ का रुकावट आ रहा है, जितना हाथ में रिस्ट्रिक्शन हो रहा है, व्हाटएवर द रिस्ट्रिक्शन लिमिटेड इन द रेंजेस इन द हैंड, सो यू कैन मेक अकॉर्डिंगली, और यू कैन कंसल्ट द थेरेपिस्ट ऑल्सो, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, दे विल हेल्प यू विद दिस. सो उसके हिसाब से आप उसको अच्छे से फोल्ड करके जितना लिमिटेशन हो रहा है बिल्ड कर सकते हैं, और उसको उस हिसाब से पकड़ के खाने में मदद कर सकते हैं. तो ये आपकी जो एनर्जी सेव करती है, बिकॉज आपको ज़्यादा मसल्स पूरी तरह से ऊपर लेके जाने की जरूरत नहीं पड़ रही है क्योंकि लंबा है. एंड दूसरी चीज़ है कि आपके मसल्स की ग्रिप जो होती है, जो हाथों की छोटी स्नायु होती है, उसको
ज्यादा ताकत नहीं लगानी पड़ती क्योंकि वो मोटा रहता है, तो आपके रेंजेस भी उतने ज्यादा पेनफुल नहीं रहते हैं, इतना ज्यादा अफेक्ट नहीं करता, तो इजीली वो करने के लिए होता है। तो मोटर न्यूरॉन डिजीज में जो फटीक होती है, मतलब पेशेंट्स को जो थकावट होती है, तो हमारा जो मेन एम होता है उनको इंडिपेंडेंस रखना है उस चीज में, और साथ ही साथ उनकी एनर्जी भी सेव करनी है, क्योंकि हम एक्सरसाइज करते भी हैं तो उसके साथ साथ एक्सरसाइज करने के साथ रिकवरी होने के लिए समय लग रहा है, या फिर डिजनरेशन हो रहा है, वीकनेस और बढ़ रही है, तो उस चीज को मेंटेन करना है एनर्जी को। तो इस तरह के जो डिवाइसेस होते हैं, ईटिंग डिवाइस हो गई या फिर मैं आगे जो बताऊंगी, वो सारे डिवाइसेस आपको मदद करती है कि आप कैसे खुद के लाइफ स्किल्स जो बहुत ही ज्यादा बेसिक है उसमें कैसे इंडिपेंडेंट रह सकते हैं और कैसे खुद से वो काम कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो ये हो गया एक ईटिंग डिवाइस। इसको कॉस्टिंग में अब आप देखेंगे तो आपको ऑनलाइन 100 या 150 के आसपास में मिल जाएगा। घर के मॉडिफिकेशन में अपने इंडियन पॉपुलेशन में है कि अपना नॉर्मल जो रेगजीन होता है, या तो फिर कपड़े का भी यूज कर सकते हैं, टॉवल के साथ भी यूज कर सकते हैं, एंड अपने हिसाब से उसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं जितना आपको लंबा चाहिए, या फिर जो नल की पाइप होती है वो भी यूज कर सकते हैं। तो उसके हिसाब से वो मॉडिफिकेशन, अगर टर्न नहीं हो रहा है हाथ तो आप वो भी उसमें ही एंगल दे सकते हैं, तो वो एक तरीके से आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं खाने के लिए। सो दूसरा डिवाइस जो हम बात करेंगे वो होता है लॉन्ग हैंडल स्क्रबर। जैसे कि अगेन जो डिजीज में होता है, हम हाथों की बात में ज्यादा कर रहे हैं, तो उसमें कैसे है कि अगर आपका हाथ पीछे की तरफ नहीं जा रहा है, क्योंकि पीछे के शोल्डर गर्डल भी जो एक प्रकार होता है उसमें यहाँ की स्नायु ज्यादा, पीछे की स्नायु जो ज्यादा अफेक्ट होती है, और जो हाथ को उठा के पीछे जाके मूवमेंट करना है, रिपीटेटिव मूवमेंट करनी है, पेट साफ करने की हो गई या झुकने की हो गई, पाँव नीचे तक क्लीन करने की हो गई, तो वो नहीं हो पाती है, वो अफेक्ट हो जाता है कहीं ना कहीं। सो यू कैन यूज लॉन्ग हैंडल स्क्रबर विच इज एज द नेम सजेस्ट इन लार्ज एंड द इंक्रीज इन द लेंथ, सो विच इज लाइक अ रीचर, वन ऑफ द रीचर एक्टिविटी। सो आप उस तरह से रीच आउट कर सकते हैं क्लीनिंग के लिए, एंड बैक सपोर्ट के लिए, बैक क्लीनिंग के लिए भी, दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द अडेप्टेशन इन द अडेप्टेशन कैन बी गिवन फॉर द क्लीनिंग पर्पज। दिस इज ऑल्सो कॉज 500 अराउंड बिटवीन द 1000 एज पर द नीड, एंड यू कैन ऑल्सो मॉडिफाई एट द होम ऑल्सो अलॉन्ग विद द रीचर। रीचर कैन बी, यू कैन यूज द नॉर्मल स्टील पाइप और विच इज लाइट वेटेड एंड कॉस्टिंग द लाइक लेस वेट फॉर यूजिंग द हैंड। इफ यू हैव लिमिटेड इन द हैंड रेंजेस, यू कैन ऑल्सो एनलार्ज द हैंडल एंड ऑफ द हैंडल पार्ट, सो यू कैन मॉडिफाई अकॉर्डिंगली। सो थर्ड वन इज राइटिंग डिवाइस और द सिपर, और जो छोटे छोटे डिवाइसेस हो, मतलब जैसे कि थोड़ी मॉडिफिकेशन डिवाइसेस के साथ भी कर सकते हैं। राइटिंग डिवाइस जो ग्रिपर के साथ यूज कर सकते हैं, या फिर स्माइली बॉल में हम पेन का एडजस्ट कर सकते हैं, तो उससे भी हमारा ग्रिप और उससे भी हमारी स्नायु में थोड़ी हेल्प होती है। और साइनिंग वगैरह करना हो गया, या फिर राइटिंग डिवाइस लिखने के काम के लिए जो यूज करते हैं, तो उसमें भी हमारी स्नायु पे ज्यादा जोर नहीं आता है। तो इस तरह से अलग अलग प्रकार के जो डिवाइसेस होते हैं वो हमारे दिनचर्या को ज्यादा इजी बना देते हैं। रीचर एक एक्टिविटी है, जो रीचर होती है आप उसमें हुक लगा होता है, तो उससे उसकी उस तरह की भी एक्टिविटी आप कर सकते हैं, जैसे कि पिक्चर में मैं आपको बता रही हूँ। तो इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि इसमें जो हुक्स लगे हैं, आप एक ही जगह पर बैठ के बिना मूवमेंट किए हुए सामान को या फिर किसी चीज को आगे पीछे उठा सकते हैं उसमें फंसा के हुक में लगा के, तो वो भी एक तरह से एनर्जी आपका उसमें बचता है कि मूवमेंट इतना नहीं हो रहा। अगर आपका ज्यादा लोअर पार्ट अफेक्टेड है, नीचे की स्नायु में ज्यादा कमजोरी है, और हाथ से आप थोड़ा मूवमेंट भी कर सकते हैं, तो रीचर एक्टिविटी आप ऐसे यूज कर सकते हैं कि आपको ज्यादा लंबा या चलना नहीं पड़े, या फिर घूमना, उस तरह से आपकी एनर्जी सेव होती है वो एक्टिविटी करने के लिए। दूसरा एक एक्टिविटी होता है, एक डिवाइस होती है जिसे हम कहते हैं मोबाइल आर्म सपोर्ट। सो वॉट इज मोबाइल आर्म सपोर्ट? वैन देर इज अ वेरी लो पावर इन द प्रॉक्सिमल एंड द एल्बो, आपके पूरे स्नायु में ही कमजोरी है, यू हैव अ डिफिकल्टी इन ऑल द मसल्स, सो इट विल सपोर्ट यू फ्रॉम शोल्डर टिल द एल्बो, एंड इट इज अ मूवेबल कंपोनेंट, सो आप सारे डायरेक्शन में उसको घुमा सकते हैं। तो उस तरह मोबाइल आर्म सपोर्ट है जो है कि उसमें आप सारी तरह की एक्टिविटी पूरे शोल्डर एंड एल्बो सपोर्ट के साथ कर सकते हैं, जिसमें कि वो कुछ इस तरह से दिखता है, जिसमें कि आप ईटिंग कर सकते हैं, राइटिंग कर सकते हैं, और डेस्कटॉप वर्क भी कर सकते हैं उसके थ्रू, क्योंकि वो सारे डायरेक्शन में मूव होता है, तो वो पूरे सपोर्ट करता है आपको शोल्डर को भी और एल्बो को भी, और हाथ फ्री रखता है आपका, आप उसमें काम कर सकते हैं। तो ये दूसरा डिवाइस है जिसे मोबाइल आर्म सपोर्ट कहते हैं। और एक डिवाइस है जिसे हम कहते हैं यूनिवर्सल कप, जैसे कि इसका नाम यूनिवर्सल है, द नेम सजेस्ट, यू कैन यूज इट फॉर द मल्टीपर्पज थिंग। इफ यू हैव नो मसल्स, नो
कंप्लीट वीकनेस इन द हैंड ऑफ द पाम मसल्स, अगर ये भी बिल्कुल भी नहीं पकड़ने आ रहा है, इसके लिए भी थोड़ी ताकत लगती है पकड़ने के लिए। बट अगर आपके पास वो भी ताकत नहीं होती है या फिर उतना भी ताकत नहीं हो रहा है करने के लिए, वीकनेस बहुत ज़्यादा है, तो इस तरह से यूनिवर्सल कफ आता है जिसको आप हाथ के तरह अराउंड में बांध सकते हैं। और यहाँ पर बांधने के बाद यहाँ पे आप कुक में लगा सकते हैं स्पून, कंघी या फिर ब्रश, यू कैन यू ऐड कॉम, यू कैन ऐड ब्रश, एनीथिंग, एंड यू कैन यूटिलाइज दैट वे। सो दिस इज यूनिवर्सल कफ विच इज मल्टीपर्पज, इट हैज़ अ मल्टीपर्पज यूटिलाइजेशन। सो यूनिवर्सल कप इज ऑल्सो कम अराउंड कॉस्टिंग ऑफ 300 to 500 rupees। यू कैन ऑल्सो मेड एट बैल थेरेपीज विद ओनली रेक्सिन विथ रिस्पेक्ट टू योर साइज, दिस इज बिगअप फॉर माई हैंड। सो आपके साइज के हिसाब से आपको इसमें बनाने के लिए यूज कर सकते हैं मोबाइल यूनिवर्सल कप के लिए। ये कुछ डिवाइसेज हैं विच आर यूज फॉर द डेली सेल्फ केयर एक्टिविटी, बट वी कैन डू द अडेप्टेशंस इन द कॉन्टेक्स्ट ऑल्सो, इन द एनवायरमेंट ऑल्सो। लाइक यूजिंग इफ यू हैव द सिटिंग, इफ यू हैव द वेरी वीक मसल ऑफ द ट्रंक ऑल्सो, सो यू कैन यूज द व्हील चेयर और द सपोर्ट चेयर विद द लैप कोड, लाइक कंप्लीटली सपोर्टेड, एंड मीन द मॉडिफिकेशन इन दैट, लाइक रीचिंग एवरी एरिया नियर बाय, ओनली कीपिंग द थिंग्स नियर बाय। सो यू कैन डू द मॉडिफिकेशन इन द कॉन्टेक्स्ट, यू कैन डू द मॉडिफिकेशन इन द एनवायरमेंट, सो दैट वे ऑल्सो वन ऑफ द टाइप ऑफ अडेप्टेशन विच वी चेंज द कॉन्टेक्स्ट, इन जिसमें हम इन्वायरमेंट को, जिसमें हम वातावरण को चेंज करते हैं, माहौल आजूबाजू के चेंज करते हैं, जिसमें कि आपको ईजी रीच हो जाए चीज़ों के लिए, जिसमें व्हील चेयर को आराम से घुमा सकते हैं, या उस तरह से इन्वायरमेंट में मॉडिफिकेशन करते हैं, तो वो भी एक तरह का अडाप्टेशन ही होता है। या फिर उस चीज़ों के बार बार रिपीटेशन करने के बाद भी एक्टिविटी कर सकते हैं, वो भी एक तरह की अडाप्टेशन होती है, हम सीख जाते हैं उस चीज़ को करने के लिए। छोटी छोटी चीज़ों में इन्वायरमेंट में चेंजे होना, जैसे कि अडाप्टेड डिवाइस, एक स्ट्रॉ यूज़ कर लेना पानी के लिए, पूरा हाथ नहीं यूज़ कर पा रहे हैं तो लंबा स्ट्रॉ यूज़ कर सकते हैं पानी पीने के लिए। सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द अडाप्टेशन जो हम पेशेंट्स को, यूजली एमएनडी के पेशेंट्स को बनाते हैं। अलॉन्ग विद दैट, सो दिस आर द असिस्टिव डिवाइस एंड अडाप्टेड डिवाइसेज विच वी यूजली यूज फॉर एमएनडी पेशेंट्स एंड प्रिस्क्राइब देम फॉर मोर देन प्रिस्क्राइब देम मोर ऑल्सो इफ यू हैव इन असिस्टेड डिवाइसेज वी कंसिडर द स्प्लिंट्स एंड द ऑर्थोसिस जो हमारे हाथों के सपोर्ट के लिए यूज, मतलब पोजिशनिंग के लिए, कॉन्ट्रैक्चर के लिए अवॉइड करने के लिए यूज़ करते हैं, पाँव के सपोर्ट के लिए यूज़ करते हैं, तो वो सारी चीज़ें असिस्टेड डिवाइस में आ जाती है। तो इसी प्रकार से व्हील चेयर हो गया या फिर उसमें उसके अंदर जो मॉडिफिकेशन होती है उसे हम असिस्टिव डिवाइस में कंसिडर करते हैं। सो अडाप्टेशन एंड असिस्टिव डिवाइसेज हमारे लाइफ में ईजी, लाइफ को ईजी करने के लिए, स्किल्स को ईजी करने के लिए यूज़ की जाती है। लाइफ स्किल्स में आप डिपेंडेंट नहीं हो, क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हो, आपका एनर्जी कंजर्वेशन हो, ज़्यादा थकावट नहीं हो, और जो रिकवरी आपकी, जो मेंटेनेंस है, जो आपकी मसल्स की ताकत होती है एमएनडी पेशेंट्स में, उसमें मेंटेन करना, टू मेंटेन एवरीथिंग व्हाटएवर इज देयर, एंड अलॉन्ग विद दैट मेंटेनिंग द इंडिपेंडेंस एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ, दैट इज द एम ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट एंड ऑल्सो नीरोजन पेरेंट्स स्पाइन इंस्टीट्यूट। सो दिस इज वॉट वी आर लाइक क्लोजिंग विद द सेशंस, एंड इफ यू हैव एनी डाउट, एनी क्वेरी, you can message us and reach out to the site, and you can also mail us on the ashraikhopefoundation@gmail.com. and I would like to thank Dr. Himangi for giving me opportunity to present this topic and reaching to the client and everybody for to inform whatever I know about the adaptive device and assistive device. I would like to thank Neurogen Brain and Spine Institute for giving me this opportunity. Any questions?